हेलो गाइस, ये देखिए हमारी वोल्टास कंपनी की वॉशिंग मशीन। तो इसे आज हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग। तो गाइस देखिए, तो ये देखिए गाइस, हमारी वॉशिंग मशीन अनबॉक्सिंग हो रही है। ये देखिए, ध्यान से देखो वीडियो को, लाइक और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। पापा अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। ये देखिए, ये देखिए गाइस, हमारी वॉशिंग मशीन। ये देखिए कितनी प्यारी है।